ये क्या हो गया? ये तो मेरे प्यारे सुपरमैन है। ओहो, इसने तो सुपरमैन को ही नीचे से पैरों के नीचे कुचल दिया। ओह नो, ये क्या? ये किसकी मुंडी है? ओह, ये क्या? दोनों तरफ से बंदी बना लिया गया है। ये तो घोड़े की मुंडी लग रही है और ये वाली गाय की मुंडी लग रही है। ओह नो, ये क्या? ओहो, इसने तो गाय को ही ऊपर कर दिया। अरे रुको रुको रुको, ये क्या? गाय तो अभी जिंदा है और ये क्या? ये तो घोड़ा लग रहा है। अरे अरे ओ, अरे रुको रुको रुको, ये क्या? अभी दोनों जिंदे हैं। चलो दोनों की मुंडी लेकर आते हैं। ये देखो, दोनों की मुंडी तो बंदी बना लिया गया है और मेरे सुपरमैन को भी बंदी बना लिया। अब मेरी मदद कौन करेगा? ओ वाह, ये क्या? ये तो कोई घोड़ा आया हुआ है, जेब्रा, चित्तीदार घोड़ा है ये। ओह वाह, इसके पास तो टेलीफोन है। और ये क्या? स्पाइडरमैन को अपने साथ लेकर आया हुआ है। स्पाइडरमैन तुम आ जाओ और सबसे पहले इसको गोली मारो। इसको तो नीचे गिराओ ऊपर। ओह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो, ये तो नीचे गिर गया। ओह नो, ये क्या? इसको भी मारो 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 मारो। वाह, और इसको मारो मारो। वाह, बहुत बढ़िया। थैंक यू स्पाइडरमैन जी गोली मारने के लिए। ओहो, ये क्या? मेरे प्यारे सुपरमैन, चलो सुपरमैन तुम इसकी पिटाई करो। ये देखो, बड़े वाले क्रोकोडाइल को, इसको मारो मारो। वाह, ओहो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। थैंक यू पिटाई करने के लिए। जाओ तुम स्पाइडरमैन के पास में रुके रहो। चलो इन दोनों को सीधा करते हैं। ओ वाह, ओहो, ये क्या? इसको भी सीधा करो। ये दोनों तो कितने अच्छे लग रहे हैं। और चलो पहले इन सबको यहाँ से लेकर जाएंगे। ये दोनों तो जंगली जानवर हैं। ओहो, ये क्या? तुम्हारी मुंडी कौन सी है? तुम्हारी मुंडी तो ये वाली लग रही है। ओ वाह, इसको लगा दो लगा दो। अरे लगाओ, मुंडी लगाओ। ओहो, ये क्या? ये तो कितनी प्यारी गाय लग रही है। और ये क्या? घोड़ा। चलो घोड़े की मुंडी को लेकर आते हैं। ओ वाह, ये क्या? ये दोनों जानवर तो कितने अच्छे लग रहे हैं। चलो इन दोनों जानवर को यहाँ से जाने देंगे। इसको पहले ऑन करते हैं। अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया घोड़ा है। अरे वाह भाई वाह, अरे ये तो भाग गया। बहुत बढ़िया। ये क्या? चलो गाय को भी लेकर चलेंगे। ओ वाह, ये तो बहुत प्यारी गाय है। जाओ गाय तुम चले जाओ। अरे अरे, ये क्या? गाय को ही मार डाल। अरे अरे वाह, बहुत आराम से जा रही है। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या? अभी इसको तो उल्टा कर दो। वाह, ये बहुत गंदा हो जा रहा है। ओहो, थैंक यू सुपरमैन मेरी मदद करने के लिए। ओह, जाओ तुम अपने घोड़े के ऊपर बैठो। ओ वाह, बैठो बैठो आराम से बैठो। कोई, अरे अरे, ये क्या? घोड़ा तो नीचे गिर जा रहा है। चलो पहले, ओ वाह, बैठो तुम घोड़े के ऊपर बैठो। ओहो, तुम तो बहुत सुंदर लग रहे हो। और ये क्या? प्यारे सुपरमैन, जाओ तुम भी यहाँ रुके रहो। ओ वाह, ओहो, ये क्या? ओनो, मेरे ट्रैक्टर को क्या हो गया? ये देखो, दो दो खरगोश ने बंदी बना लिया। अरे खरगोश भाई तुम नीचे उतरो। वाह, तुम्हारा कान पकड़ के नीचे करेंगे। ओहो, चलो पहले ट्रैक्टर की मदद करते हैं। ये क्या? ट्रैक्टर का दोनों चक्का ऊपर हो गया, आगे वाला पीछे वाला। इसको सीधा करो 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 कर। और रुको रुको, ये क्या? चलो सुपरमैन की मदद लेते हैं। ये क्या? ये तो बहुत ताकतवर लग रहा है। इसको नीचे गिराओ, करो नीचे करो नीचे करो। ओह, तुम तो भाई बहुत ताकतवर हो सही में। तुमको यहाँ रखेंगे। ओह, ये क्या? ट्रैक्टर तो कितना प्यारा लग रहा है। अब ये जाएगा खेत की जुताई करने के लिए। जाओ तुम चले जाओ, जाओ जाओ। वाह, ओहो, रैबिट, खरगोश, जाओ तुम यहाँ रुके रहो। तुम सब बहुत गंदे हो जा रहे हो। ओ, ये कौन है? ये तो सुपर टैंकर लग रहा है। और सुपर टैंकर के, ओहो, ये क्या? ये तो डांस करने वाला खरगोश है। इसको नीचे करेंगे। ओहो, ये क्या? ओहो, ये चलने वाला खरगोश है। और एक ये खरगोश, दो दो खरगोश चलने वाले और ये डांस करने वाला। अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया डांस कर ले रहा है। वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। इसको रोको रोको रोको। ये क्या? सुपर टैंकर। सुपर टैंकर के बगल में कौन? ओह, ये क्या? ट्रेन के ऊपर तो हेलीकॉप्टर आया हुआ है। अरे वाह, ये तो बहुत बढ़िया। अरे रुको रुको रुको, हेलीकॉप्टर तुम यहाँ सुपर टैंकर के ऊपर बैठो और चलो यहाँ से ट्रेन को आने देंगे। इस वाले रास्ते से जाएगी। अरे रुको, ये क्या? ओ भाई, ये क्या? ट्रेन के रास्ते में तो हाथी आ गई है। अरे बहुत बड़ी हाथी है। अरे इसको यहाँ बीच में करो। वाह, चलो अब ट्रेन को आने देंगे। ओहो, ये क्या? ट्रेन जाते हुए तो कितनी सुंदर लग रही है। वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या? बंदर मामा, दो दो बंदर मामा, ये डांस करने वाले और ये कूदने वाले हैं। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये क्या? एलिफेंट, तुम जाओ यहाँ ऊपर बैठो।
बैठो बैठो आराम से बैठो। ओह वाह, ओह ये क्या, ये देखो एलिफेंट के नीचे से होकर ट्रेन आ रही है। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, इसको तो रोकना पड़ेगा। रुको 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 रुको, ट्रेन रुक जाओ रुक जाओ। वाह, ओहो ये क्या, यहाँ तो पानी देने वाला हैंड पंप लगा हुआ है और पानी पीने के लिए तो बंदर मामा आए हुए हैं। वाह, ओह नो ये क्या, मिट्टी में कौन छिपा हुआ है। अरे अरे ये क्या, अरे वाह वाह वाह, अरे भाई तुम तो बहुत बढ़िया डांस कर लेते हो। अरे वाह एकदम लाजवाब। अरे रुको रुको ये क्या, ओहो तुम, अरे ओह नो ये क्या, ओह नो तुम बहुत गंदे हो जा रहे हो। रुको रुको ये क्या, ओ मिट्टी में कौन छिपा हुआ है, चलो इसको बाहर निकालते हैं। ओ ये क्या, ये तो ऑटो रिक्शा है, बैटरी वाला ऑटो रिक्शा। इस पर बैठकर हम मार्केट जाएंगे, बड़ा मजा आएगा जाने में। ओहो ये क्या, क्रेन, और क्रेन के ऊपर कौन बैठा हुआ है। ओह वाह, ये तो गुड्डा लग रहा है। वाह बहुत बढ़िया, ये तो कितना प्यारा गुड्डा है। और ये कौन है, ये तो ढोलक बजाने वाली बिल्ली है। बजाओ बजाओ बजाओ। ओहो वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। और ये साइकिल चलाने वाली बिल्ली, वाह ये दोनों कितने अच्छे लग रहे हैं। ओ नो ये क्या, ये तो कोई क्रोकोडाइल लग रहा है। ओ नो, ओहो एलिफेंट को, दो एलिफेंट को बंदी बना लिया। चलो दोनों एलिफेंट की मदद करते हैं। ओ छोटा वाला है हुआ है। ओ नो ये क्या, चलो पहले दोनों की पिटाई करवाएंगे। इस वाले जेसीबी की पकड़ से इसको मारो मारो। वाह, और इसको भी मारो, इसको भी नीचे गिराओ। बहुत बढ़िया, चलो जेसीबी की पकड़ खुदाई करो। वाह, और खुदाई करो, मिट्टी हटा दो। ओहो ये क्या, छोटा हाथी, और ये वाला ओ ब्लैक कलर का हाथी। अभी इन दोनों को यहाँ से कहीं दूर लेकर चलेंगे। चलो तुम्हारी मदद करते हैं, तुमको जंगल में लेकर चलने के लिए। ओ ये क्या, ट्रैक्टर आया हुआ है तुमको लेकर जाने के लिए, स्वराज ट्रैक्टर। जाओ ट्रैक्टर तुम लेकर चले जाओ। ओहो वाह बहुत बढ़िया। ओ नो ये क्या, ओ कार और बस में कैसे टक्कर हो गई। ओ नो ये क्या, कार ने तो बस को ही पलट दिया, लग रहा है बहुत ताकतवर कार है। ओ नो ये क्या, चलो बस को सीधा करते हैं। ओ वाह, जाओ कार तुम यहाँ से पीछे जाओ, जाओ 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 तुरंत जाओ। बहुत बढ़िया। ओहो ये तो तबला बजाने वाले हैं। और ये क्या, ओ तबला बजाने वाले कितने अच्छे लग रहे हैं। बजाओ तुम तबला बजाओ। वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे रुक जाओ भाई रुक जाओ, अरे रुको रुको रुको, अरे रुको यार रुको रुको, तुम तो बहुत बढ़िया तबला बजा लेते हो। और तुम्हारे बगल में ओ एक और बेबी, ये छोटा वाला बच्चा और ये बड़ा वाला। ओहो तुम्हारे नीचे तो ट्रेन जाने वाली है, ये देखो ट्रेन आ रही है। अरे ट्रेन आ जाओ। वाह, ओहो ये क्या, इस वाले बेबी के नीचे से होकर ट्रेन जा रही है। ट्रेन जाते हुए तो कितनी सुंदर लग रही है। वाह, तुम यहाँ से नीचे उतरो, नीचे उतरो नीचे उतरो नीचे उतरो। ओ वाह, और तुम छोटे वाले बेबी के पास में रहना, बहुत मजा आएगा। ओहो ट्रेन के रास्ते में तो पंछी आ गई। ओ लो ये क्या, चिड़िया। ओहो तुम यहाँ से जाओ, यहाँ ऊपर बैठो। वाह तुम तो बहुत बढ़िया पंछी लग रहे हो। ओ नो ये क्या, क्रेन ने किसको ऊपर कर दिया। ओ छोटी वाली गाय को। ओ नो ये क्या, बड़ी वाली गाय आई हुई है मदद करने के लिए छोटी वाली गाय की। चलो क्रेन तुम छोटे वाले गाय को नीचे करो, और नीचे करो, पूरा नीचे कर दो, नहीं तो आज दूध नहीं मिलेगा पीने को। और नीचे करो। वाह, ओहो ये क्या, ये छोटी वाली गाय और ये वाली बड़ी गाय। वाह ये दोनों गाय तो कितनी अच्छी लग रही हैं। ओहो ट्रेन तुम रुक जाओ भाई, तुम तो बहुत बढ़िया जा रही हो। ऐसे वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दिया करो। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, बाय।